हेलो गाइस आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यहाँ पर हमारा एयरटेल का सिम होता है और किसी से हम बात करते हैं कॉलिंग पर, तो वहाँ पर साउंड की दिक्कत आती है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ टिप्स दूंगा, कुछ सेटिंग्स बताऊंगा जिससे आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। तो अगर गाइस आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा और इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। लाइक करने के बाद हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो सबसे पहले तो यहाँ से आपको जो है बैक आ जाना है। बैक आने के बाद अपने मोबाइल की सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको नीचे जाना है और नीचे यहाँ पर मिलता है आपको ऐप्स, तो ऐप्स को खोल लेना है। खोलने के बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे एक फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको चले जाना है। ये रहा फ़ोन का ऑप्शन, इसको फोर्स स्टॉप कर देना है और यहाँ पर इसकी परमिशंस में ये जो माइक्रोफोन वाली परमिशंस है ना, ये आपको अलाउ कर देनी है और स्टोरेज वाली भी कर देनी है। उसके बाद बैक आना है आपको और उसके बाद यहाँ पर आपको सेलुलर नेटवर्क में चले जाना है। सेलुलर नेटवर्क पे जैसे जाएंगे तो आप रोमिंग वगैरह को ऑन कर सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर आपको एक्सेस पॉइंट नेम पर जाना है। एक्सेस पॉइंट नेम को रीसेट कर देना है और रीसेट करने के बाद बैक आइए और नेटवर्क ऑपरेटर्स में और यहाँ पर आप चूज़ ऑटोमेटिकली कर दीजिएगा। यहाँ पर खुलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन उसके बाद जो है आप इसको जो है चूज़ ऑटोमेटिकली पर क्लिक कर दीजिएगा और अपने मोबाइल को एक दफ़े बंद कर लीजिएगा। जैसे यहाँ पर चूज़ ऑटोमेटिकली करना है और नेटवर्क को रजिस्टर होगा। उसके बाद अपने मोबाइल को बंद करिए, खोलिए और किसी को भी कॉल मिलाइए, तो आपकी जो कॉल है वो प्रॉपरली लगने लग जाएगी। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सोल्व कर सकते हैं। अगर यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, लाइक करने के बाद हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।